तो गाइस जैसे आज मैं खेत से वापस घर आया तो देखो मुझे ये छोटे छोटे पिल्ले घर के पास मिले। इनकी माँ पास में नहीं थी इसलिए मैंने इनको उठा लिया, क्योंकि अगर मेरी बिल्ली देखती तो इसको खा जाती ज़रूर। अगर इसकी माँ शाम तक आ गई तो हम इसे छोड़ देंगे, वरना हमें पालना पड़ेगा इसको। इसको अभी भी बाहर छोड़ सकता हूँ लेकिन बिल्ला खा जाएगा मेरा, इसलिए नहीं छोड़ सकता इनको बाहर। अभी इनके लिए घर बनाते देखते। देखो यार ये कितने क्यूट से। देखो किसके बच्चे कमेंट में बता के जाना।